व्हाट्सअप गाइस, मैं आपका दोस्त गनी। आप देखें टचमेट चैनल। आज मैं आपको बताऊंगा वाईफाई हैक करने का एक आसान तरीका। इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और बेल आइकन बटन दबाना भी मत भूलिएगा। चलो चलते हैं हम टॉपिक की तरफ। आए दोस्तों, इधर आए। क्लिक वाईफाई। करो वाईफाई को। देखते हैं कोई सिग्नल शो करता है क्या नहीं। यहाँ पे किसी ने लगवाया नहीं है वाईफाई, लेकिन देखते हैं आता है क्या सिग्नल। नहीं किसी का भी। देखते हैं दोस्तों। दोस्तों लगता है अभी कोई नेटवर्क अवेलेबल नहीं है। तो मैं आपको तरीका बता देता हूँ आपके। फिर और आप वाईफाई बंद करके बैठाओगे। देखिए मेरे पास कोई नेटवर्क सेफ नहीं है, सेफ का ऑप्शन नहीं है, लेकिन आपको वो मैं तरीका बता देता हूँ। एडवांस में जाना है। एडवांस के पास आपको ये बटन दिखाई दे रहा होगा, WPS पुश बटन। इसके ऊपर आप क्लिक करोगे, उसका WPS बटन दबा हुआ होगा तो आपका विदाउट पासवर्ड वाईफाई कनेक्ट हो जाएगा। दोस्तों अभी मेरे पास कोई वाईफाई नेटवर्क अवेलेबल नहीं है, इसलिए कोई नेटवर्क शो नहीं कर रहा है। 100% वर्क करेगा जिसका WPS बटन दबा हुआ होगा। दोस्तों 100% वर्किंग ऑप्शन है ये। ठीक है दोस्तों, फिर अगली वीडियो में मुलाकात होगी। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। खुदा हाफिज़ दोस्तों।